Let us pray. Thank you, Father. We believe you are our creator. We also believe that you love us. We thank you for your word that gives us the knowledge about who you are. What is your plan and purpose? Thank you for Jesus. He is the one who has given us life. And because of him, we are accepted. And become a child of God. We'll ever be grateful to you. Thank you, Holy Spirit. You have come to live in us. We acknowledge you are living in us. We also acknowledge that we need your leading and guidance. We know that you'll never forcefully work through us unless we permit. We welcome you, Lord Holy Spirit, to work in our lives. There are so many things we need to know. You're going to lead us and guide us. You are our strength. Father, I want to thank you for each and everyone who has come here. Thank you for the desire, that godly desire, that godly fear, the revelation of God's love for them. All this is keeping them to assemble in the church. And your word says, continue to gather till I come. Continue to be a testimony till I come. Thank you, Father. We resist the devil and all his works in Jesus' name. Amen. Amen. Kindly be seated. Praise the Lord. Hallelujah. You know, there are many topics that I've shared. And there are messages. Therefore, addresses different kind of faith. और ऐसे भी संदेश जो अलग-अलग विश्वास के प्रमाण से जुड़े हुए हैं। Because some people's faith are not so mature. क्योंकि कुछ लोगों का विश्वास उतना बड़ा नहीं है। So we must bring up to that maturity level of faith. तो जरूरी जितना लोगों का विश्वास है उनकी प्रौढ़ता तक का संदेश दिया जाए। So I share different kinds of messages. तो अलग-अलग संदेश में दे चुका हूँ। And sometimes you may think, why pastor is speaking like this? Why pastor is speaking like that? और कभी-कभार तो आप सोचते होंगे कि पास्टर ऐसा क्यों बोल रहे थे या ऐसा क्यों बोलते हैं? Because as a pastor, I have to address to different levels of faith. क्योंकि पास्टर होने के नाते अलग-अलग लोगों के विश्वास के दर्जे तक मुझे उतरना पड़ता है। Based on the understanding. उनकी समझ बुद्धि के अनुसार बातें करनी पड़ती है। Amen. Amen. Because I have to minister to everyone. क्योंकि हर किसी से मुझे बातें करनी है। It's not only to the mature. ये सिर्फ प्रौढ़ लोग ही नहीं हैं। But also to the immature. पर ऐसे जो अभी बच्चे हैं। And also sometimes new people come. और कभी-कभार तो नए लोग भी आते हैं। That's the reason my messages are very different. और ये कारण है हर बार मेरे संदेश अलग-अलग होते हैं। But since Holy Spirit has given me a list. अब क्योंकि पवित्र आत्मा ने मुझे एक यादी दी है। Of the basic requirement. और जो बुनियादी जरूरतें हैं। Which is very important. जो कि आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। Others can be negotiable. अब दूसरी बातों पे थोड़ा यहाँ वहाँ हेर फेर किया जा सकता है। Yeah, but the fundamental things has to be kept as the foundation. पर जहाँ जो बुनियादी बातें हैं, जो तत्व की बातें हैं, उन्हें बुनियादी तौर पे ही रखना जरूरी है। I told you one day I'll give you that list. और मैंने कहा था एक दिन मैं आपको वो यादी दूँगा। I have written it somewhere. और कहीं मैंने लिखकर रखा है। Because when Holy Spirit leads me, I write it down. क्योंकि जब भी पवित्र आत्मा मुझे चलाता है, वो बातें मैं लिख लेता हूँ। And many times I thought of bringing it, but I'm not finding it. अब कई बार मुझे लग रहा है मैं छाप के आपको दूँ पर समय नहीं मिल रहा है। So I studied that. तो वो अध्ययन में कर चुका हूँ। And based on that foundation. Teaching. और उस बुनियादी शिक्षा के आधार पर I give the messages. मैं संदेशों को देता हूँ. Amen. Amen. So some things could be deeper. हो सकता है कुछ बातें गहरी हो. Some could be basic. कुछ बातें बुनियादी हो. So intermediate. It could be different kind of messages. तो अलग-अलग संदेश में अलग-अलग लोगों की जानकारी. But I don't divert from the foundational teaching. पर जहाँ पर बुनियादी जानकारी, बुनियादी सत्य है, उनके साथ मैं सौदा नहीं करता. Which is the requirement. जो कि जरूरत है. Apart from that, और उसके अलावा, there is no problem. चलेगा यदि हम थोड़ी हेर-फेर करते हैं. Amen. You must know this. और ये बात की जानकारी आपको होनी ही चाहिए. And this is many people don't know this. अब कई लोगों को ये बात नहीं पता.
So there are many problems in the body of Christ. तो मसीह के शरीर में बहुत सारी परेशानियां खड़ी होती हैं. But once we add this list that these are the basic things. पर एक बार हमें वो यादें मिल जाती हैं कि देखो ये बुनियादी बातें हैं. We must not divert from this. तो उससे हमें भटकना नहीं है. Otherwise we'll go into error. नहीं तो हम चूक में गिर जाएंगे. Then there's no problem. नहीं तो फिर बाकी बातें चलेंगी. Amen. Amen. The leaders and the pastors must know this. और जो पास्टर और प्रधान हैं उन्हें इसकी जानकारी होनी चाहिए. That's why I believe Holy Spirit is a great teacher. और पवित्र आत्मा महान गुरु है. It's good to ask him. अच्छा होगा कि हम उससे पूछें. It's good to be guided by him. अच्छा है कि वो हमारा मार्गदर्शन करें. We may like and love many things. बहुत सी बातें हमें अच्छी हो, लगती हो, पसंद But हो. Many times if soul is not disciplined. पर कई बार यदि हमें प्राण को हमने अनुशासित नहीं किया है. We could react or we could respond in a selfish way. तो हो सकता है जो हम प्रतिक्रिया दे या प्रतिसाद दे वो स्वार्थपूर्ण रीति से हो. Amen. Amen. And many could not be from God's leading. और बहुत सी बातें उससे परमेश्वर का मार्गदर्शन ना ले पाए. Yeah. So that's it's very important. Sometimes we may not like it, but sometimes Holy Spirit may tell us to do or not to do. But yet we must obey him. तो हो सकता है बहुत सी बातें चाहे हमें पसंद आए ना आए पर पवित्र आत्मा जो कहता है करना है या नहीं करना है जरूरी कि हम उनका पालन करें. Amen. Amen. Because see, God has seen our life before we came into this world. देखिए हमारा पैदा होने से पहले परमेश्वर ने हमारा जीवन देख रखा है. We didn't choose to come. हमने चुना नहीं था कि हम आएंगे. Amen. Amen. After we came, then we decided what to do. और हमारे आने के बाद हमने सोचा कि देखो हमें क्या करना है या नहीं करना है. Amen. Amen. You didn't say, I'm going to go to this earth and I will do this, I will do that. आपने ऐसा नहीं कहा था कि देखो मैं तो धरती पर जन्म लूंगा ही, ये काम करूंगा ही, वो काम करूंगा ही. हेलो, आपने ऐसा कहा था? ऐसा था क्या? पिछले जन्म में था तुम. हम बोला अभी ये जन्म में मैं आया ना, मैं ऐसा काम करूंगा, वैसा करूंगा. ऐसा कुछ है ही नहीं. Isn't it? After we came, we decided what to do. तो हमारे पैदा होने के बाद हमने ठाना कि देखो हम ये काम करेंगे. Amen. Amen. So, but God had a plan and a purpose even before we were born. पर आपके पैदा होने से पहले ही परमेश्वर के मन में आपके जीवन को लेकर इच्छा और योजना थी. Amen. Amen. He has a plan for every person. और प्रत्येक व्यक्ति के लिए परमेश्वर के मन में योजना है. Even before you came on this earth. यहाँ तक इस धरती पर आने से पहले. He had a plan and purpose for you. आपके लिए परमेश्वर ने योजना बना रखी थी. Do you believe? क्या आप विश्वास करते हैं? Right from the birth. यहाँ तक कि आपकी पैदाइश से. His plan is in your life. तो आप उसकी योजना आपके जीवन की है. That is why the devil does his best to distract you. और ये कारण है शैतान अपने उत्तम कोशिश करता है ताकि आपको उस योजना से भटका सके. That right from the beginning, you don't enter into the plan of God. ताकि शुरुआत से ही आप परमेश्वर की योजना में प्रवेश ना कर सकें. And many times the parents also hinder. और कई बार तो माता-पिता में भी इस बात में साथ देते हैं. Because they have their own selfish reasons. क्योंकि उनके अंदर अपने मन में कई स्वार्थी कारण होते हैं. अपना फायदा चाहते हैं वो लोग. नहीं नहीं मेरा बेटा ऐसा होने, मेरा बेटा बेस्ट पोस्टमैन होना चाहिए, मेरा बेटा कंपनी का मालिक होना. See, we have our own desires, isn't it? हमारे मन में अपनी इच्छाएं होती है जो हम पूरा करना चाहते हैं. You know, sometimes बेटा बोलता नहीं नहीं मेरे को ना म्यूजिक सीखने का. No, no, I want to preach. I want to do this. But I say, no, no. पढ़ाई करने का. See. कई बार बच्चा खुद कहता है, देखो मुझे चर्च जाना है, मुझे बाइबल पढ़नी है, so देखो मुझे काम करना है. We don't recognize whether it is God's leading. तो हम कभी पहचानते ही नहीं कि बच्चे के लिए परमेश्वर का है, वो बुलाहट है या परमेश्वर चाहता है वो काम करे वो बच्चा. Amen. Amen. Because we think, नहीं नहीं मेरा इच्छा के मुताबिक ऐसा होना चाहिए. क्योंकि हमें लगता है हमारी इच्छा के अनुसार वो बच्चा पढ़े लिखे. मैं भी गरीब था, मेरे को डॉक्टर बनने का था, मगर नहीं हुआ. मेरा बेटा तो भी डॉक्टर बनेगा. ऑल दिस थिंग्स आर देयर, इजंट इट? सारे स्वार्थी कारण हो सकते हैं. स्वार्थी कारण रहता है ये. एंड देन द टैलेंट दैट इज इन द चाइल्ड. और फिर वो जो हुनर उस बच्चे में होता है, वी डोंट परमिट इट टू ग्रो. हम उस बच्चे के उस हुनर को फलने फूलने नहीं देते. आई एम नॉट ओनली टॉकिंग इन द चर्च. मैं सिर्फ कलीसे में ही बात नहीं कर रहा. अमंग पीपल आउटसाइड द चर्च. यहां तक कि जो लोग कलीसे के बाहर हैं. गॉड हैज गिवन टैलेंट्स टू एवरीवन. परमेश्वर ने हर किसी को हुनर दे रखा है. आमेन. आमेन. बट इफ द पेरेंट्स रिकॉग्नाइज. पर यदि माता-पिता उसे पहचान ले. लीविंग असाइड द सेल्फिश रीजंस. और अपनी फायदे को दूर रखें. द चाइल्ड विल ग्रो अप. तो बच्चा उन हुनरों में the बढ़ेगा. The way God wants that child to grow. और उस रीति से बढ़ेगा जिस रीति से परमेश्वर चाहता है वो बच्चा Though बढ़े. Though there could be difficulties. इसके बावजूद कि थोड़ी बहुत कठिनाई आएगी. But God will take care. पर परमेश्वर सभी बातों का ख्याल रखेगा. Amen. Amen. So for that you need to trust God. और इसके लिए जरूरी है कि आप परमेश्वर में भरोसा करें.
You must be led by Holy Spirit. जरूरी कि पवित्र आत्मा द्वारा Even going to a church. यहाँ तक कि कलीसिया में आना भी. If you leave it to you. यदि आप अपनी मनमानी पे छोड़ दें. You know, your desire will be selfish. Maybe selfish. कि आपकी अपनी इच्छा स्वार्थी हो. For various reasons. इसके पीछे अलग-अलग कारण हो सकते हैं. गर्म होता है. चर्च दूर है, चेयर बराबर नहीं है, वॉशरूम नहीं है, संडे स्कूल टीचर बराबर नहीं है, ये बराबर नहीं, वो हंसता नहीं, वो बात नहीं करता है. We could have all our selfish reasons. तो पीछे बहुत सारी खुदगर्जियां होती है. Amen. Amen. But where Holy Spirit wants to you to go? पर जहां पवित्र आत्मा चाहता है कि आप जाएं, you go there. वहीं आपको जाना है. Amen. Amen. You'll be trained up well. वहीं आपको प्रशिक्षण मिलेगा. He will take care of you. God has a plan for you. You know, when we started our Pune church, till today, you know, I'm seeing there many prophecies coming. Because that is not that, you know, after so many years, I got to know that people of that place didn't want a church. They wanted to build something there. A different community stayed there. And they had a great plan. और उनकी बड़ी योजना थी मन में. But God sent us there. पर परमेश्वर ने वहाँ में भेजा. Though that place was the worst. इसके बावजूद कि वो जगह बहुत ही खराब थी. No one would buy there. कोई भी वो जगह खरीदने को तैयार नहीं था. In fact, everyone told us. और हर किसी ने दरअसल हमसे कहा भी. That is not a good place. कि वो जगह अच्छी नहीं है. That is surrounded by different communities. और दूसरे समाज के लोग वहाँ पर रहते हैं. The center place you are going. और जहाँ मुख्य केंद्र वाले स्थान में आप जा रहे हैं. You'll have the most difficult time there. वहाँ आपको बहुत ही मुश्किल समय काटना पड़ेगा. See, if everyone wants easy. देखिए, यदि हर कोई आसान चाहेगा. चर्च ऐसा मांगता, रोड साइड मांगता, सब डेवलपमेंट मांगता, उधर अच्छे लोग मांगता. Then who will go to such difficult places? तो ऐसे मुश्किल और बेकार जगह कौन जाएगा? But God chooses such people. पर परमेश्वर ऐसे लोगों को चुनता है. Who are not bothered about बहुत लोग आना चाहिए. ऐसा limelight रहना ऐसा नहीं देखता है. जो इन बातों पे ध्यान नहीं देते, प्रभु ऐसे लोगों को चुनता है. Those who will really be dedicated. जो पूरी तरह से समर्पित हो. They will not be carried away by externals. जो बाहरी बातों के बहाव में बहके नहीं standing before people. जो लोगों के आगे अपना ठहरना. Our standing is before God. हमारा ठहरना परमेश्वर के आगे. It matters what God thinks about you. हमारे लिए ज़्यादा मायने रखता है कि परमेश्वर हमारे बारे में क्या सोचता है. Not what people think about you. ये नहीं कि लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं. Amen. Amen. कभी-कभी बड़ा दिखेगा. मगर प्रभु के नजर से छोटा है वो. कभी कभी छोटा दिखेगा, प्रभु के नजर से बड़ा है. Amen. Amen. This is what Holy Spirit taught me. और यही बात पवित्र आत्मा ने मुझे सिखाई. Don't think because someone is going through much problems and difficulties that is a failure. No. कभी ना सोचे कोई बहुत ही मुश्किल और तकलीफों से जा रहा है इसलिए वो एक हारा हुआ इंसान है. In fact, that fellow will get more rewards. और इसके बजाय उस व्यक्ति को स्वर्ग में ज्यादा प्रतिफल मिलेगा, इनाम मिलेगा. Amen. Amen. So when we started there, it was very difficult. तो जब हमने शुरुआत की तो शुरुआती दिनों में बहुत मुश्किलें आई. Too much opposition. बहुत ज़्यादा विरोध उठ रहा था. You know, my way is to pray. पर मेरा जो तरीका है वो प्रार्थना है. Let it be anything. फिर चाहे कोई बात क्यों ना हो. I start off with prayer. मैं हमेशा हर काम प्रार्थना से शुरू करता हूँ. Based on the word. और वचन के आधार पे प्रार्थना करता हूँ. Consistently. मैं निरंतर प्रार्थना करता हूँ. See, the devil knows some people. देखिए, शैतान कुछ लोगों को जानता है. When they start prayer. जब वो शुरुआत करते हैं प्रार्थना. He will hinder for some time. तो वो थोड़े समय तक उन्हें बनाए रखेगा. To see whether they are persistent. ये देखने के लिए कि वो अटल बने रहते हैं या नहीं. Once he knows. एक बार वो जान लेता है. This person takes up anything, he will not leave. कि ये व्यक्ति कोई यदि बीड़ा उठा लेता है तो फिर छोड़ेगा नहीं. So, he won't much bother. तो फिर वो उसे ज़्यादा परेशान नहीं करेगा. But others, he knows, ये दो दिन का एक खेल, तीन दिन का खेल है. He attacks them. तो फिर वो उन लोगों पे हमला करता है. You know, many times in Pune. और कई बार पुणे में. Once a demonized lady said. एक बार एक दुरात्माग्रस्त स्त्री ने कहा. The demon inside her said. और उसके अंदर की दुरात्मा ने कहा. Why did you come here? कि तुम यहाँ क्यों आया? Why did you all come here? और तुम लोग यहाँ पर क्यों आए? From the time you all came. और जिस समय से तुम लोग यहाँ आए हो. बहुत नुकसान हो रहा है हमारे एरिया में. Amen. Amen. But today it is developing. पर आज वहाँ पर बहुत तरक्की हो रही है. It is not easy. ये इतना भी आसान नहीं. Even this church. यहाँ तक कि ये कलीसिया. Though old members have left. हमारे पुराने लोग कई जा चुके हैं इसके बावजूद.
They're left with law. Message. Okay. और वो व्यवस्था के संदेश के साथ निकले. Those are left in grace. Praise God. जो निकले हैं. जो निकले हैं वो नियम शास्त्र के साथ निकले हैं. जो रह गए कृपा के साथ रह गए. Amen. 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 It requires grace to remain. और बने रहने के लिए कृपा की जरूरत पड़ती है. You know, ये जगह कैसा था? You all know, old members know how much we struggled, isn't it? पुराने लोगों को पता होगा कि यहाँ कितनी मुसीबतें आ रही थी आने के लिए. Both the churches. दोनों ही कलीसिया. Struggled from place to place. जगह-जगह भटकना पड़ रहा था. एक जगह छोड़ दूसरी जगह ढूंढने पड़ रही थी. Pushed from one place to another. एक जगह से निकाले जाते, दूसरे जगह से ढकेले जाते. Amen. Amen. But finally we are here. और आखिरकार हम we bought our own place. हमने अपने खुद की ज़मीन and even here, no one wanted to come. यहाँ तक कि यहाँ पर भी कोई आना नहीं चाहता था. सब टॉयलेट करते थे इधर. पानी इतना भरा था. हम लोग कीचड़ में आते थे. ओल्ड मेंबर्स नो इट. तो लोगों को पता होगा कि यहाँ का रास्ता कितना बेकार था. But they didn't continue with me. पर वो मेरे साथ नहीं बने रहे. जब भी तकलीफ में थे, जब भी था, जब भी हम लोग अच्छा हो गए, वो लोग गए उसके पहले. ये क्या पास्टर देगा अपने को जगह? It's not easy. तो आसान नहीं है बने रहे. Amen. Amen. But if God has called you, पर यदि परमेश्वर ने आपको बुलाया है, it is His grace. तो ये उसकी कृपा है. If God has not called you, यदि प्रभु ने आपको नहीं बुलाया, don't step in that place. तो उस जगह कदम मत रखिएगा. Amen. Amen. Don't step in that place. तो फिर उस जगह पैर मत रखिएगा. Because you cannot God expect God to help you. फिर आप उम्मीद नहीं कर पाएंगे कि वहाँ परमेश्वर आपकी मदद करे. I remember in Pimpri, we had a meeting at what do you call that? Before this, where we had near that temple. Hare Krishna, I think, so yeah. You know, that time, one person was there, Patole, Pastor Patole. और उस समय Pastor Patole थे जब हम हरे कृष्ण मंगल कार्यालय में सभा लेते थे. Those times. उन दिनों में. You know, I heard that some of the people had come in the rickshaw to attack the church. और तब मैंने सुना था कि कुछ लोग रिक्शा में बैठकर आए थे ताकि कलीसिया में तोड़फोड़ करें. और जब वो रिक्शा से उतरे, they saw big angels, तो उन्होंने वहाँ बड़े-बड़े स्वर्गदूतों को ठहरे हुए देखा. And obstructing them. और उन्हें रोकते हुए देखा, उन्हें अंदर आने न दिया. And they threw off all their bats and whatever they brought and ran away. और जो कुछ हथियार वो मारा पीटी के लिए लेकर आए थे, वहीं वो थैला छोड़कर भाग गए. Amen. Amen. When you know your calling. जब आप अपने बुलाहट को जान लेते हैं, not feel insecure. पहले तो आप असुरक्षित महसूस नहीं करेंगे. Hello, whether people come or not. फिर चाहे गर्दी आए ना आए. You'll not try to मस्कावल मैं घर पे आता हूँ, मैं तुम्हारा आता हूँ, मैं इधर आता हूँ. ऐसे सब नहीं करेगा. Because we are not insecure. क्योंकि हमें असुरक्षा महसूस नहीं होती. Amen. God has called us, He will take care. और जहाँ परमेश्वर ने बुलाया, वही हमारा ख्याल रखेगा. See, all these years He took care. देखिए इतने सालों से उसने हमारा ख्याल रखा. Now I'm 60 plus. अब मैं 60 साल के ऊपर हो चुका हूँ. अभी क्या रिटायरमेंट हो गया अपना. If I would have been working in the company, यदि मैं किसी कंपनी में नौकरी करता होता, I tell my family. तो मैं अपने परिवार से ये साल अपना रिटायरमेंट. Because after 60, I would have been retired. क्योंकि कंपनी में 60 साल के बाद रिटायरमेंट मिल जाती है. उस टाइम पे तबियत कैसा था मालूम नहीं. Because I had asthma and all. क्योंकि पहले तो मुझे दमा भी था, अभी पता नहीं क्या हो जाता. आधा उम्र मेरा ऐसा गया रहेगा ऐसा. रिटायरमेंट के बाद घर में बैठने का. But there's no retirement here. पर यहाँ पर रिटायरमेंट है ही नहीं. Amen. Amen. So you don't feel insecure. तो आपको असुरक्षा महसूस नहीं होती. All your life. आपके पूरे जीवन will take care. क्योंकि परमेश्वर ख्याल रखेगा. He has called me, He will take care. और उसने बुलाया, वही ख्याल रखेगा. हम लोग मास्क का पॉलिश करने की जरूरत नहीं. नहीं नहीं मत मत इधर मत जा, इधर मत जाओ, इधर ऐसे सब करने की जरूरत नहीं है. Amen. Because God has called you, He will take care. क्योंकि परमेश्वर ने बुलाया तो वही ख्याल रखेगा. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. You know, that's why I started this message like this is because there is something that I'll teach you. You may think, what pastor teaches deep and this is teaching little basic. Why? मैंने क्यों शुरुआत इन बातों से की है? क्योंकि आगे चल के जब मैं कोई शिक्षा उठाऊंगा तो आप खुद कहेंगे कि पास्टर कभी गहराई में सिखा रहे हैं, कभी ऊपर तलछट में सिखा रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं? Sometimes I don't teach some things. See, now God showed me a vision about rapture. अब देखिए स्वर्ग रोहण को लेकर परमेश्वर ने मुझे खुला दर्शन दिखाया. Many years back. बहुत साल पहले दर्शन दिखाया. But I never discussed. पर ये मैंने कभी खुले आम कहा नहीं.
It's not that because God shows we have to teach. ऐसा नहीं कि जो बातें प्रभु दिखाता है वो सारी बतानी. Because Holy Spirit told me. क्योंकि पवित्र आत्मा ने मुझसे कहा. That rapture is not going to take place now. क्योंकि अभी तुरंत स्वर्गरोहण नहीं होने वाला. There are so many things to happen before that. उससे पहले बहुत सारी घटनाओं का होना बाकी है. Greater works, greater miracles, greater signs and wonders. और महान चिन्ह, महान चमत्कार, आश्चर्य कर्म होने बाकी हैं. Amen. Okay. Today I want to teach you about fear. आज मैं डर के विषय में आपको सिखाना चाहूंगा. I know many Christians don't know about this fear. मैं जानता हूं बहुत से मसीह लोग डर के विषय में नहीं जानते. And some years back Holy Spirit gave me a message on fear. और थोड़े साल पहले पवित्र आत्मा ने डर को लेकर मुझे एक संदेश दिया. You remember? मैं दे चुका हूं आपको. Yes. याद होगा. That was from Holy Spirit. और वो संदेश पवित्र आत्मा से था. But today I'll teach you basics and then later on we'll go a little further. पर आज भी बुनियादी पहले जानकारी दूंगा और फिर आगे चल के हम गहराई में जाएंगे. Because there are some people who say, no, we resist fear in Jesus' name. क्योंकि कुछ ऐसे लोग हैं जो हर डर का सामना और विरोध करते हैं यीशु के नाम पे. The Bible says you must have the fear of the Lord. और फिर वो देखते हैं कि बाइबल में ये भी तो लिखा है कि परमेश्वर का भय मानो. So let us see what it says. तो आइए दरअसल देखें कि बाइबल क्या कहती है. Should we have or should we don't have? कि मन में डर रखना है या नहीं रखना है. So this will not be the only message. I'll continue. अब ये पहला संदेश है. इसके साथ और संदेश जारी रहेंगे. So it is interlinked. So keep on coming. तो ये संदेश एक दूसरे के साथ जुड़े हैं. लगातार आते रहिए. First, you must know this. पहली बात आपको पता होनी चाहिए. There is the fear of the Lord. कि प्रभु का डर होता है. And there is the fear of the devil. और दूसरा शैतान का डर भी होता है. You must not mix up both. दोनों को मिलाकर नहीं रखना है. Now, if we see in 1 John 4:18, यदि आप एक यूहन्ना 4:18 पढ़ें, it says perfect love. तो वहाँ लिखा है कि सिद्ध प्रीति हर एक भय को दूर perfect कर देती love. है. सिद्ध प्रीति. Do you have perfect love? क्या मन में सिद्ध प्रेम है? No. नहीं. So this is talking about God's love. तो ये परमेश्वर की प्रीति को दिखाती है. When you know God's love for you, जब आप जान लेते हैं परमेश्वर की प्रीति अपने लिए, it will cast out negative fear. तो नकारती डर को ये प्रीति दूर कर देगी. Demonic fear. शैतानी डर. Now I'll also later on teach you how the devil instills fear through various platforms. और आगे चल के मैं ये भी सिखाऊंगा कि शैतान अपने अलग-अलग मंचों के द्वारा कैसे आपके मन में डर पैदा करता है. That is one of his weapons. और ये उसका एक हथियार है. That your faith doesn't work. ताकि आपका विश्वास काम न करे. Okay, here we say and when we talk about this fear, people say, "Amen, yes, that is right." और जहाँ हम इस तरह के भय के विषय में बोलते हैं, तो लोग आमेन कह के कहते हैं, हाँ, ये बिल्कुल सही है. But if fear is a bad thing, पर यदि डर एक बुरी बात है, then what about other verses which says the fear of the Lord is the beginning of wisdom? तो दूसरे वचनों के विषय में कहा जहाँ वो वचन कहते हैं कि परमेश्वर का भय सारी बुद्धि का आरंभ है. Even in Isaiah 11:1-2. यहाँ तक यशायाह की पुस्तक 11:1-2. It talks about the spirit of knowledge and of the fear of the Lord. और वहाँ ज्ञान की आत्मा और परमेश्वर के भय की आत्मा की चर्चा की गई है. This is talking about our Lord Jesus. तो यहाँ हमारे प्रभु यीशु के विषय में बताया गया है. Yet the positive kind of fear for our father. कि उसके मन में पिता को लेके होकारती तरह का भय था. This was not a negative kind of fear. ये एक तरह का नकारती तरह का भय था. Where he dreaded his father. जहाँ वो अपने पिता को देखके थरथराता था. Now was he frightened of his judgment. और ना ही वो पिता के न्याय को लेके डरता था. But this fear is talking about honor, reverence. पर यहाँ जिस डर की या भय की चर्चा की गई, वो मान सम्मान आदर को दिखाता है. Trust. भरोसा. Love. प्रीति. So all this, because of all this, he submitted. और इन सभी बातों के कारण उसने अपने आप को पिता के अधीन किया. Even talking about the New Testament. यहाँ तक कि नए करार में भी. In Acts 9:31. Sorry. हम पढ़ सकते हैं प्रेरितों के काम 9:31. The New Testament church walked in the fear of the Lord. जो नए करार की कलीसिया थी, वो परमेश्वर के भय में चली. So what is that kind of fear? तो वो किस तरह का डर है? This is the positive kind of fear. ये होकारती तरह का भय है. Amen. Amen. I'll also talk to you about the negative kind of fear. मैं आगे चलके नकारती डर के विषय में भी आपको बताऊंगा. So both we must know. तो दोनों की जानकारी हमें होनी चाहिए. We don't have to have any fear. ऐसा नहीं कि हमारे मन में किसी तरह का डर होना ही नहीं चाहिए. So now Holy Spirit gave me this definition. अब पवित्र आत्मा ने ये परिभाषा मुझे दी. And I'll explain more because he gave me a teaching on that. और मैं इस पर अधिकतर आपको शिक्षा दूंगा क्योंकि इस पर पवित्र आत्मा ने विस्तार से मुझे समझाया है. This is the way he said. और इस तरीके से उसने समझाया. Generally speaking, there are two types of fear. कि सामान्य भाषा में यदि कहा जाए तो दो प्रकार के डर होते हैं. There is a negative fear that Satan uses. और एक नकारती तरह का डर होता है जिसका शैतान इस्तेमाल करता है. To destroy people. ताकि लोगों के जीवन को बर्बाद कर सके. Remember, ये याद रखिए. Fear can destroy you. कि डर आपका नाश कर सकता है. The negative kind of fear. नकारती तरह का डर आपको बर्बाद कर सकता है. I know this comes due to wrong teaching too. मैं जानता हूँ इस तरह का डर गलत शिक्षाओं के कारण पैदा होता है. And I know what fear can do. और मैं ये भी जानता हूँ कि डर कैसा नुकसान पहुँचा सकता है. Because I have seen such kind of negative fear in Christians. क्योंकि मैंने इस तरह के नकारती डर को मसीहों में तक देखा है. They may not show it.
वो बताएंगे नहीं बाहर से, but it is there in them. पर मन ही मन उनके मन में डर बना रहता है. The way they respond, जिस रीति से वो प्रतिसाद देते हैं, the way they believe, the way they live, और जिस रीति से वो जीते हैं, भरोसा करते हैं, shows they are living in fear. ये दिखाता है कि वो डर में जी रहे हैं. Amen. Amen. And this comes due to the wrong messages. और ये डर गलत संदेशों के कारण आता है. And so your faith doesn't work. इसलिए आपका विश्वास काम नहीं. So you don't have confidence. आपके मन में धाड़स नहीं होता. You know, faith gives you confidence. आप जानते हैं विश्वास आपको धाड़स देता है. Remember, faith is always active. आप जानते हैं कि विश्वास सक्रिय होता है. Faith is not just a प्रभु देख लेगा सब ठीक हो जाएगा सब ठीक प्रभु देखता है ना सब ठीक करेगा. It's that faith that is passive faith. वो तो निष्क्रिय विश्वास है जो काम नहीं करता. Your faith is active. आपका विश्वास सक्रिय है जो काम करता है. Amen. Amen. Which moves you towards God. जो परमेश्वर के करीब आपको ले जाता है. Which keeps you in God. जो परमेश्वर में आपको बनाए रखता है. Which resists that which is not of God. और वो बात है जो परमेश्वर से नहीं है उसका विरोध करता है. Resists the devil. शैतान का सामना करता है. Amen. Submit to God. परमेश्वर की अधीनता में आइए. That is living by faith. और यही विश्वास का जीना है. Active faith is submitting to God and resisting the devil. और सक्रिय विश्वास है कि परमेश्वर के हवाले खुद को करना और शैतान का मुकाबला उसका सामना करना. Passive faith is just believing सब ठीक कर देगा प्रभु और devil भी आए तो भी कुछ नहीं करते हम लोग. Thoughts आए तो भी कुछ नहीं करते हम लोग. बीमारी आए तो भी कुछ नहीं करते हम लोग. मतलब प्रभु सब ठीक करेगा. That is passive. वो तो निष्क्रिय है. आप कुछ करते ही नहीं. Dead faith. वो मरा हुआ विश्वास है. Amen. Amen. The Bible faith is a living faith. Bible का विश्वास जीवित विश्वास है. Active faith. सक्रिय विश्वास है. Not a dead faith. मरा हुआ विश्वास नहीं. Amen. Amen. Okay. So this is the positive faith of our Lord Jesus. और ये होकारते विश्वास है हमारे प्रभु यीशु का. That he had in our Father. और जो उसका पिता पर था. Okay. So there's a negative fear that Satan used to try to destroy people. तो एक नकारती तरह का विश्वास होता है जिसका शैतान इस्तेमाल करता है ताकि लोगों को बर्बाद करे. And there's a positive fear. और होकारते डर होता है. That our Father uses. जो हमारे पिता इस्तेमाल करता है. See, I'm using the word uses. देखिए हम मैं शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ. He cannot use you when you have a negative fear. और वो तब आपका इस्तेमाल नहीं कर सकता जब आपके अंदर नकारती डर होता है. He requires the word to use you. जरूरी कि वचन का होना हो ताकि वो आपका इस्तेमाल करे. Okay. There's a positive fear that our Father uses to try to direct the lives of His people. हमारा पिता होकारती डर का इस्तेमाल करता है ताकि वो लोगों के जीवन का मार्गदर्शन करे. Amen. Amen. He will direct you. When you have the positive fear, reverential fear, और ये इस तरह का डर है जहाँ आपके मन में सम्मान होता है, आदर करते हैं, उसके वचन का आप सम्मान करते हैं, honoring the church service, whatever the Bible says, you honor it. और जो कुछ बाइबल कहती है आप उसका मान करते हैं, उसपे चलते हैं. And that kind of positive fear, God will use to direct your path into the way of righteousness. और इस तरह के होकारती डर का परमेश्वर इस्तेमाल करेगा ताकि आपके जीवन के मार्ग को धार्मिकता के पथ पे ले जाए. I know there are people. You know, I've been Christians, traditional Christian for many years. मैं ऐसे पारंपरिक मसीहों को जानता हूँ बहुत सालों से जो. When they come to church. जब भी वो कलीसिया आते हैं. You know, they are just busy in their children, बच्चे लोग काम करते हैं अगर. उनका ध्यान भटकता रहता है या तो बच्चों को डांटते हैं. I understand they are very immature. तो मैं जानता हूँ बहुत अभी बचकाने. But someone has to tell them. पर जरूरी कि कोई उन्हें बताए. Otherwise they'll think यही life है. Because for them, no, word is not important. क्योंकि उनके लिए वचन इतना महत्वपूर्ण नहीं है. कोई भी वचन सुना वो ठीक है. लॉ हो ग्रेस हो नहीं हो कुछ भी हो प्रभु वचन खोल के बोल रहा है बस. एंड दे सफर इन लाइफ. और फिर वो जीवन में बहुत दुख भोगते हैं. इवन क्रिश्चियन सफर. यहाँ तक कि मसीह भी जीवन में दुख भोगते हैं. I've seen. मैंने देखा है खुद. I'm really troubled by this. और ये देखकर मुझे बहुत दुख होता है. Many times I asked God. और कई बार मैंने परमेश्वर से पूछा भी. Why your own children are troubled so much. कि तेरे बच्चों को इतनी परेशानी क्यों है प्रभु? He gave me many reasons. उसने इसके पीछे के कई कारण मुझे बताए. So based on that, I teach. और उसी के आधार पे मैं शिक्षा देता हूँ. But if you don't hear, पर यदि आप सुनते ही नहीं, then you'll not understand why you're suffering. तो आपको समझ में नहीं आएगा कि मैं क्यों इतना पीड़ित हूँ. Okay, fifth point. पांचवा मुद्दा. Here we see it was important for Jesus and the early believers to fear God. और यहाँ हम देखते हैं कि प्रभु यीशु और पहले प्राचीन कलीसिया के लोगों के लिए जरूरी था कि वो परमेश्वर का भय माने. Then we must learn what is this fear, positive fear. फिर आगे चलके हमें सीखना है कि ये होकारती तरह का डर क्या है. So keep on coming for this, you'll learn better. और इस विषय के लिए लगातार आते रहिए आप बेहतर सीखेंगे. Now let me give you some examples. अब आइए मैं आपको कुछ उदाहरण दूँ.
If people disregard authority, यदि लोग अधिकारियों का अनादर करेंगे, that's what we see today in the world. और जो हम देखते हैं कि आज अधिकार का अनादर हो रहा है, people totally disregard authority. और पूरी रीति से लोग अधिकारियों या अधिकार का अनादर करते हैं. But the true positive fear of God, पर जो सच्चा परमेश्वर का होकारती भय includes respecting people in authority. तो वहाँ ये जरूरी है कि जो अधिकार पद पे लोग हैं, हम उनका मान करें. From police officers, चाहे वो पुलिस वाले हो, government officials, सरकारी अफसर हो, to pastors, पास्टर हो, to ministers, मंत्री हो. This is the positive kind of fear. ये होकारती तरह का डर है. If people don't like those who are in authority, यदि आप उन लोगों को पसंद नहीं करते जो अधिकार पे हैं, पद पे हैं, today what they do? आज वो क्या करते हैं? They bang into that place and destroy that place, let it be church or authority people's house or anything. वो हल्ला बोलते हैं, ऐसे लोगों के घर जाते हैं या उनके दफ्तरों में जाते हैं, कलीसी में जाते हैं, पास्टरों को पीटते हैं, अधिकारियों को पीटते हैं, तोड़फोड़ करते हैं, जो अच्छा नहीं. Not the word of God, what the word of God teaches us. ये बात परमेश्वर के वचन की शिक्षा से जुड़ी नहीं है. It is contrary to the fear of God. ये परमेश्वर के भय के बिल्कुल विपरीत है. All authority is come from God. सारा अधिकार परमेश्वर से आया है, ये बात याद रखिए. Amen. Amen. So one of the things which show that we have the fear of God is to respect the authority people. तो हमारे मन में परमेश्वर का भय है, ये तब साबित होता है जब हम ये काम करते हैं कि हम अधिकारियों का मान करते हैं. Today when the people of the world do that, और आज जब दुनिया के लोग ऐसा नहीं करते, they don't have fear of God. तो ये साबित होता है कि उनके मन में परमेश्वर का डर नहीं है. They show disrespect to the authority which ultimately has come from God. वो अधिकारियों के प्रति अनादर दिखाते हैं, ये साबित करता है कि उनके मन में परमेश्वर का भय नहीं है. God's throne speaks of authority. परमेश्वर का सिंहासन अधिकार को दिखाता है. And all authority has come from there. और सारा अधिकार उसी सिंहासन से आया है. Whether this authority people are good or bad, चाहे फिर वो अधिकारी लोग अच्छे हो या बुरे हो, we have to respect. हमें उनका मान करना है. Later on, I'll teach you more things. और आगे चल के और बातें मैं सिखाऊंगा. We must respect. And when you respect them, respect God's authority. और जहाँ आप उनका आदर करते हैं, आप परमेश्वर के अधिकार का आदर करते हैं. You know, Satan's sin was against God's authority. आप जानते हैं, शैतान का पाप परमेश्वर के अधिकार के विरोध में था. That's why he's facing such judgment. और ही कारण है आज वो इतना भयानक न्याय झेलने वाला है. Because the Bible says he wanted to overthrow the throne. और बाइबल कहती है कि वो परमेश्वर के सिंहासन को निकालना चाहता था, फेंकना चाहता था. One day I'll teach you about why is Satan's sin such a big sin? और एक दिन मैं आपको बताऊंगा कि शैतान का पाप इतना भयंकर पाप क्यों है? Why there is no forgiveness? क्यों उसके लिए क्षमा नहीं है? Because he rebelled against God's throne. क्योंकि उसने परमेश्वर के सिंहासन के विरोध में विद्रोह किया. Against God's authority. जो कि परमेश्वर का अधिकार है. That is disrespect, dishonored, not having reverence for who God is. और जो साबित करता है कि परमेश्वर का वो अनादर कर रहा था, अपमान कर रहा था, और उसके मन में परमेश्वर के लिए कोई भी सम्मान नहीं था. Let us read Romans 13:1-2. आइए पढ़िए रोमियो 13:1-2. Let every soul be subject unto the higher powers. कि जो भी प्रत्येक प्राणी उच्च अधिकारी या पदों के नीचे रहे. For there is no authority but of God. क्योंकि कोई भी अधिकार दूसरा नहीं पर परमेश्वर से है. The powers that are ordained of God. और जो सामर्थ्य दिए गए हैं वो परमेश्वर द्वारा दिए गए हैं. Whoever therefore resists the power. इसलिए जो कोई इन अधिकारियों का विरोध करता है, resist the ordinance of God. वो परमेश्वर की विधियों का विरोध करता है. And they that resist shall receive themselves damnation. और जो कोई विरोध करता है, वो जरूर दंड पाएगा. Hello. आठवां. See, sometimes I may not be able to explain that verse because we will go somewhere else then. और कभी कभार इस वचन को खुला करके मैं बोल ना पाऊंगा, क्योंकि यदि इसे खोलना शुरू करूं तो कहीं और ही संदेश में निकल जाएंगे. It will be a big message then. Okay. और फिर वो अलग संदेश हो जाएगा. आठवां मुद्दा. Here we see this powerful message by God. और यहाँ परमेश्वर द्वारा सामर्थ्यशाली संदेश को देखते हैं. And it makes it very clear. और बहुत ही स्पष्टता से बताया गया है. God ordained governments. कि परमेश्वर ने सरकारों को नियुक्त किया. And he expects us to be subject to them. और परमेश्वर चाहता है कि इन सरकारों के अधीनता में हम रहें. Whether the government is good or bad. फिर चाहे वो सरकार अच्छी हो या बुरी हो. But we must respect them. पर हमें उनका सम्मान करना है. But see, it is better than having no government, no rulers, no law. और इससे बजाय कि कोई सरकार ना हो, कोई नियम ना हो, कोई हाकिम ना हो, कोई अधिकार ना हो, इससे अच्छा तो सरकार रही ली अच्छी है. If there is no ruler, no government. यदि कोई सरकार ना होगी, कोई अधिकारी ना होगा. And just if everything is given to people. यदि लोगों की मनमानी पे छोड़ दिया जाए. Independent.
whatever they want to let them do, कि लोग जो चाहे मनमानी से कर सकते हैं, there'll be total chaos. यदि हम उनके हाल पे उन्हें छोड़ दें तो पूरे देश में गड़बड़ी फैल जाएगी. So something is better than nothing. तो कुछ न होने के बजाय कुछ तो ही अच्छा है. Amen. Because there'll always be wrong people. क्योंकि हमेशा गलत लोग तो रहेंगे ही. That's why the Bible tells us to pray for first people in authority. और ये कारण बाइबल कहती है कि प्रथम जो अधिकारी लोग हैं उनके लिए प्रार्थना करो. Amen. Amen. They are the main rulers. और वो मुख्य अधिकारी हैं. I don't know how many Christians are obeying this. मैं नहीं जानता कितने मसीह इस वचन का पालन कर रहे हैं. You know, I with my wife. मैं अपनी पत्नी के साथ. We are praying for the last 28 years. हम 28 सालों से प्रार्थना कर रहे हैं. And I'm praying for all the authority people. और सारे अधिकारी लोगों के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ. City, state, center. चाहे वो शहर में हो, राज्य में हो, फिर देश में हो. It's not because I don't like the party, I should not pray. No. ऐसा नहीं कि कोई पार्टी मुझे पसंद नहीं, इसलिए मैं उसके लिए प्रार्थना नहीं करूँगा. Whether you like them or not. चाहे आपको वो अच्छे लगे ना लगे. We have to pray. हमें प्रार्थना तो करनी है. So we live in peace. ताकि हम सुख चैन में जी सकें. Because the Bible says, according to the Bible. क्योंकि बाइबल के अनुसार. When there is no peace. कि जब शांति नहीं होती. When there is turmoil. जहाँ पर झगड़े होते हैं. When there is chaos. जहाँ पर गड़बड़ी फैलती है. When there is confusion. जहाँ पर बखेड़े होते हैं. The gospel message cannot be preached. वहाँ शुभवर्तमान का संदेश प्रचार नहीं किया जा सकता. That's why the devil always keeps this happening. और यही कारण है शैतान हमेशा दंगा लाने की कोशिश करता है. So that gospel message is hindered. ताकि सुख चैन ना हो और शुभ वर्तमान का जो संदेश है वो प्रचार ना हो सके. Christians just listen to the word of God and do it. यदि मसीहों केवल वचन को उठा के उसका पालन करें. God's kingdom will be quicker than ever. परमेश्वर का जो राज्य है वो झटपट धरती पर कार्य करेगा, उतर आएगा. Just expecting, प्रभु क्यों ऐसा हो रहा है, कब भी आएगा, ऐसा सब प्रेयर बोलने के बजाय यू डिक्लेयर. आप घोषणा कीजिए. Let your kingdom come. कि तेरा राज आए. Let your will be done. तेरी इच्छा पूरी. Pray for the authority people. और अधिकारी पद वालों के साथ करिए. Bind the influence of the devil. और शैतान के प्रभाव को बांधिए. You know the devil will not have any place to work in their lives. अब जानते हैं शैतान को बिल्कुल जगह ना मिल पाएगी कि ऐसे लोगों के जीवन में काम करे. He is trying to make your life difficult. You make his life difficult. जहां वो कोशिश कर रहा है कि आपके जीवन को कठिन बनाए, आप उसके जीवन को कठिन बना दीजिए. You know our father wants his children to become dangerous for the kingdom of the devil. आप जानते हैं कि हमारा पिता चाहता है कि उसके अपने बच्चे शैतान के राज्य के लिए खतरा बन जाए. Amen. Amen. You don't look to the devil and say, "Oh, he's very dangerous." No. ऐसा मत देखिए शैतान को देखकर कहिए कि देखो कितना खतरनाक है. The life that is in you, जो जीवन आपके अंदर है, makes you dangerous for the devil. वो शैतान के लिए आपको खतरा बना देता है. And the time is coming, और समय आ रहा है, where the church will be lifted up, जहाँ कलीसिया ऊपर उठाई जाएगी, and they become dangerous for the kingdom of the devil. और शैतान के राज्य के लिए यही कलीसिया खतरा बन जाएगी. He'll live in fear. वो डर में जिएगा. What these people will do next? पता नहीं अगला कदम ये लोग क्या उठाएं. Because they have the power of God in there. क्योंकि परमेश्वर की शक्ति उनके अंदर बास करती है. Amen. Even children, यहां तक कि बच्चे भी, such power. हमारे अंदर इतनी शक्ति है. When they even look at the demonized person, that demon will shrink and come out. यहां तक कि वो बच्चा यदि आंखें उठा के दुरात्माग्रस्त व्यक्ति को देख ले, तो वो दुरात्माग्रस्त व्यक्ति को छोड़ के दुरात्मा भाग जाएगी. They have already entered into this kingdom age. हम पहले से ही इस परमेश्वर के राज्य के युग में, where there is rule and reign of God. परमेश्वर के युग में हम प्रवेश कर चुके हैं. और परमेश्वर का युग मतलब परमेश्वर का राज्य, प्रभुता और हुकूमत है जहां. That's why I was telling you. इसलिए मैं आपसे कह रहा था. When someone is pregnant. कि जब कोई स्त्री गर्भवती होती है. It's better that pastor who knows must pray. तो अच्छा होगा कि उसका जो पास्टर है, जो वचन जानता है, वो उसके लिए प्रार्थना करे, क्योंकि शैतान जानता है. In the coming generation, कि आने वाली पीढ़ी में, the children are going to be greatly used by God. कि जो बच्चे हैं, उनका परमेश्वर महान तौर से इस्तेमाल करेगा. Don't only have the natural thoughts for them. और केवल सामान्य विचार ही उनके लिए मत रखिए. मेरा बेटा ऐसा बनेगा, मेरा बेटा बड़ा है, ऐसा मत सोचो. इतना ही सोचो, अच्छा है, मैं प्रभु के बारे में भी सोचो. What God is telling you about your child. कि बच्चे को लेके परमेश्वर की इच्छा क्या है. Amen. Don't Amen. Hinder your child. अपने बच्चे के लिए रुकावट खड़ी मत कीजिए. Many times it's the parents who hinder their children. और कई बार माता-पिता बच्चों के लिए रुकावट पैदा करते हैं. Because they have always selfish reasons. क्योंकि उनके मन में स्वार्थी कारण होते हैं. कोई भी बड़ा व्यक्ति बनना चाहिए इस धरती पे, हो बड़ा नाम करना, कमाना चाहिए, शोहरत कमाना चाहिए. See, that is the thought of the world. और ये तो दुनिया की सोच है. They have nothing else to do. और उनके पास दूसरा कोई काम नहीं. This world is everything for them. और दुनिया ही उनके लिए सब कुछ है. अगर इधर नाम कमाए, शोहरत कमाए, पैसा कमाए, मतलब सब कुछ कमाए, और मरने के पहले सब छोड़ के जाने का. See, this is not the thought of a person whose citizenship is in heaven. देखिए जो व्यक्ति जिसकी नागरिकता स्वर्ग में है, उसकी ऐसी सोच नहीं होनी चाहिए. Amen. Amen. दुनिया का सब कुछ चीज मिल गया मतलब सब हो गया, ऐसा नहीं है. What is the prophet man? He may gain the whole world.
You lose your soul. क्या फायदा उस इंसान को जो सारे जगत को जीते और अपने प्राण को ही खो दे? Means you don't allow your soul to grow in the ways or the purpose and plans of God. इसका मतलब है आप अपने प्राण की बढ़ती परमेश्वर के मकसद, उसके मार्ग, उसके हेतु, उसके लक्ष्य में होने नहीं देते. Amen. God had great plans in your soul. और आपके प्राण को लेकर परमेश्वर की अपने महान योजनाएं हैं. You bargain it for the things of the world. दुनिया की चीजों के लिए आप अपने प्राण का सौदा कर देते हैं. Let's come back here. That's why if we go there, we will not come back here. पुनः अपने विषय की ओर लौटे, नहीं तो हम फिर से कहीं और निकल जाएंगे. So, maybe some leaders, government people, party people may be aggressive. हो सकता है कुछ नेता जो सरकारी नेता हो सकता है वो बहुत ही और oppressive. बहुत ही जुल्म करते हो, विरोधी हो या वचन के अनुसार चलते हो. Maybe you have to bear injustices. हो सकता है उनके रहते आपको अन्याय भुगतना पड़ा हो. But still, because of the rulers, there is at least order in the society. चाहे वो अत्याचारी क्यों ना हो, फिर भी ऐसे जो कोई अधिकारी है, अधिकारी पद के कारण कम से कम क्रमबद्ध समाज चलता है. You know, I told you, in the future, the laws will change. मैंने आपको बताया था कि आने वाले भविष्य में कायदे बदलेंगे. The devil is going to put in laws which will be contrary to God's laws. और शैतान इस तरह के कायदों को खड़ा करेगा जो वचन के विरोध में होंगे. As long as it doesn't contradict with the laws of God. और जब तक ऐसे कायदे जो वचन के विरोध में नहीं उठते, we must follow it. तब तक हमें उन कायदे नियमों का पालन करना है. But when it contradicts, पर ऐसे कायदे जो वचन के विरोध में है, respectfully we have to obey the word of God. तो सम्माननीय तरीके से हमें केवल वचन का पालन करना है. As Daniel did it. जैसे कि दानियल ने किया. When the law and the decree came. और जब विधि आई जहां पर घोषणा की गई कि तू प्रार्थना नहीं कर सकता. और दूसरे किसी देवता की प्रार्थना नहीं कर सकता. What did he do? तब दानियल ने क्या किया? He went, opened his window and prayed. और तब उसने आकाश की ओर अपनी खिड़की खोली और खुलेआम प्रार्थना की. He obeyed the word. उसने वचन का पालन किया. So in the future, तो भविष्य में laws are going to be added. तो ऐसे नियम कायदे जोड़े जाएंगे. Which will be contrary. और ऐसे कायदे जो वचन के विरोध में उठेंगे. There will be persecutions. और उसके बाद कलीसिया का सताव शुरू होगा. If you are mature, यदि आप प्रौढ़ हैं, समझदार हैं, stand for God. तो आप परमेश्वर के लिए ठहरेंगे. Amen. Amen. Okay. So I'm not putting fear. मैं मन में डर पैदा नहीं करना चाहता. That's why you need to have positive kind of fear. इसलिए होकारती तरह का डर मन में होना चाहिए. This positive kind of fear will drive you to church. और यही होकारती तरह का डर आपको कलीसिया में ले आएगा. अगर डर निकाल दिया, प्रभु का डर, अरे चलता यार, चर्च ने गया, बाइबल ने पढ़ा, अरे प्रभु क्षमा करता है यार, कितना बार भी पाप के क्षमा करता, कृपा है प्रभु. ओह माय. No reverence, no respect. तब परमेश्वर के लिए no honor. सम्मान आदर बचेगा ही नहीं. No positive kind of fear, no godly fear. और देवी जो भय है या परमेश्वर का होकारती भय वो नहीं रहेगा. That's the sign of an unbeliever. ये तो एक अविश्वासी का लक्षण है. Not a believer. You know, you can take. I told you, some can take advantage of grace and grow up. Some can take advantage of grace and go down. और मैंने आपको बताया था कुछ लोग कृपा का फायदा उठा के आगे बढ़ेंगे, प्रभु में और बढ़ेंगे, और कुछ कृपा का फायदा उठा के और नीचे उतर जाएंगे. Many people don't know this. और लोगों को ये बात पता ही नहीं है. कोई कोई प्रभु का कृपा लेके ऊपर जाएगा, कोई कोई कृपा लेके अरे प्रभु कुछ नहीं करता, चलो चर्च को नहीं आएंगे, प्रभु कुछ नहीं बोलता, बाइबल नहीं पढ़ेंगे, प्रेयर नहीं करेंगे, पाप करेंगे. सी, यू कैन टेक एडवांटेज दिस वे और दैट वे. आप चाहे तो ऐसा फायदा उठा सकते हैं या वैसा फायदा उठा सकते हैं. हेलो. सो सिर्फ ग्रेस मैसेज सिखाने का नहीं, ग्रेस मैसेज में दो है, ऊपर या नीचे है. टेक इट एज अ स्टेपिंग स्टोन टू क्लाइंब अप. चाहे तो उसे एक सीढ़ी बनाओ ऊपर चढ़ने के लिए, या डाउन, या सीढ़ी बनाओ नीचे आने के लिए. फायदा उठाओ. प्रभु कुछ नहीं करा, पास्टर बोला, वो दूसरा मैन ऑफ गॉड बोला, God will not condemn you even if you sin. आज अगर है फिर तो करेंगे यार. वो प्रभु के सेवक ने कह दिया, यदि आप पाप भी करें तो परमेश्वर दंड नहीं देगा. You're not going up, you're going down. तब तो आप ऊपर नहीं चढ़ रहे, आप नीचे उतर रहे. Hearing the grace message, you're going down. और कृपा का संदेश सुनने के बावजूद आप नीचे उतर रहे. This is what Holy Spirit taught me. और यही बात पवित्र आत्मा ने समझाई. You know, today there's a generalized message. आज एक सामान्य संदेश दिया. People are living in grace. लोग कृपा में जी रहे हैं. And they're thinking grace मतलब अपने ऊपर ही लेके जाएगा, but they don't know. I've seen many people living in grace, having so many problems, sickness and diseases and dying. और मैंने ये भी देखा है कृपा में होने के बावजूद कई लोग बीमारी से ग्रस्त हैं, रोगों से ग्रस्त हैं और मर रहे हैं. Because they're taking grace in a negative way. क्योंकि वो कृपा का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं. It is not God pushing you. ये परमेश्वर आपको नीचे नहीं ढकेल रहा. Okay. Oh my, this not. Okay, we will learn next time because otherwise we will miss many things. अगली बार इस विषय को आगे जारी रखेंगे. Okay.
miss this message because half knowledge is very dangerous. अब इस संदेश को गवाईगा नहीं क्योंकि अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है. Amen. Amen. You need to have full knowledge. अच्छा होगा कि आप इसकी पूरी जानकारी पाएं. Let's all stand up. मेरे शोल्डर में बहुत पेन हो रहा था और कंटिन्यू मैंने प्रार्थना किया और मैंने कहा प्रभु यीशु आपका वचन कहता है कि आपके खाए हुए हर एक कोड़े के द्वारा हमने चंगाई पाई है और वो पेन इतना था कि मुझसे बैर ही नहीं हो रहा था और मैंने जैसे ही हमारा आशीर्वादित तेल जो हमारे काउंटर पे मिलता है मैंने वो लगाया मैंने प्रार्थना किया और विश्वास रखा कि यीशु मसीह ही चंगाई दाता है. जैसे कि हमारे पास्टर लगातार हमको सिखाते हैं कि बीमारी हमारे परमेश्वर पिता के द्वारा नहीं है क्योंकि यीशु मसीह ने हमारी हर एक बीमारी को क्रूस पर लिया ताकि हम अच्छी सेहत का आनंद उठा सकें. वैसे ही मैंने लगातार प्रभु को कहा कि मैं इस बीमारी को स्वीकार करने से इनकार करती हूँ क्योंकि मैं मसीह यीशु में चंगी हूँ. और जैसे ही मैंने कन्फेस किया आज मेरा दर्द पूरा चला गया है मैं पूरी रीति से ठीक हूँ. इसके लिए सारा गौरव प्रभु यीशु को देते हैं. करतो तो नक्की आपली प्रार्थना ऐकतो. आपल्या या बहिणीची अशीच साक्ष आहे. ही बहीण म्हणते की मी गेले थोडेच दिवस झाले आपल्या चर्चमध्ये येऊ लागली आहे. ते म्हणतात की मी जसं प्रभू येशूवर विश्वास ठेवला आहे त्यांचं जीवनच पूर्णपणे बदलून गेलं आहे. ते म्हणतात की त्यांचे पती इतके दारू पीत होते आणि म्हणजे खूप म्हणजे घरची परिस्थिती पण व्यवस्थित नाही आणि त्यांच्या मुलाला पण म्हणजे मुलगा पण खूप आजारी होता. त्याच्या म्हणजे त्याला तोंड आलं होतं आणि त्याला खाता वगैरे काहीच येत नव्हतं. पण बहीण म्हणते की जशी मी या चर्चमध्ये येऊ लागली आहे जसे आपले पास्टर शेवटची प्रार्थना करतात तेव्हा म्हणतात की जिथे पण तुम्हाला दुखतंय किंवा तुमची जे पण इच्छा आहे त्यानुसार मी प्रार्थना करतो. बहिणीने पण त्या गोष्टीवर विश्वास ठेवला आणि ती खरंच म्हणते की जे माझ्या मुलाला इतकं तोंड येत होतं आणि त्याला काही खाता वगैरे येत नव्हतं ते पूर्णपणे बरं झालं आणि त्यांचे जे पती होते ते इतके दारू पीत होते. ती म्हणते की त्या आठवड्यापासून त्यांनी पूर्णपणे दारू पिण्याचं पूर्ण बंद केलं आहे. त्यासाठी बहीण सगळा गौरव प्रभू येशूला देते. हमें सीखते आए हैं. हमारे पास्टर लगातार बोलते हैं कि जब हम सुबह में उठें हम सुबह में प्रार्थना करें और प्रथम स्थान पूरा दिन हम प्रभु यीशु के हाथों में दें. वैसे ही सिस्टर कहती है मैं सुबह उठी और प्रार्थना किया और उसके बाद जैसे मैं अपने काम में लग गई मैंने जो हीटर पानी का हीटर रहता है उस पर पानी गर्म करने के लिए रख दिया मैंने. लेकिन मेरे को याद नहीं रहा. मैंने सोचा पता नहीं पानी मैंने गर्म हुआ है कि नहीं और इनके दिमाग से एकदम निकल गया था कि हीटर का बटन मुझे बंद करना है. लेकिन वो चालू बटन में सिस्टर ने हाथ डाला और उसको बाद में याद आया अरे बटन तो चालू है. लेकिन वो कहती है कि इसमें अगर और कोई हाथ डालता तो उसको शॉक आता और शायद उसको कुछ भी दुर्घटना हो सकती थी. लेकिन कहती है अगर हम पूरे दिन में प्रभु यीशु को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार के पूरा दिन उसके हाथ में देते हैं तो पूरा दिन प्रभु हमारी सुरक्षा करता है. बोलती इस दुर्घटना से प्रभु ने मेरी सुरक्षा की है. इसके लिए हम सारा गौरव हमारे पिता को देते हैं. तुझ पे सब कुछ लुटा दूं मैं तू हीरो से कीमती ये जिंदगी की क्या मोल है तू हीरो से कीमती तुझ पे सब कुछ लुटा दूं मैं तू हीरो से कीमती ये जिंदगी की क्या मोल है तू हीरो से कीमती ना मुड़ूंगा ना झुकूंगा यीशु नाम को ऊंचा करूं.